नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कनास फार्मिंग यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के वीडियो में आपको बताया जाएगा कि जन्म से लेकर 30 दिन के अंतराल में बकरी के छोटे बच्चों का ध्यान किस प्रकार रखें और उसमें कौन कौन सी बीमारी आ सकती है। ये सारी जानकारी आज के वीडियो में आपको बताई जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, आज हमारे साथ है देवड़ा गोट फार्म के ओनर अविनाश देवड़ा जी। देवड़ा जी नमस्ते। नमस्ते उदित जी। देवड़ा जी, गोट फार्म वाले वीडियो बहुत सारे डाल दिए और हमारे चैनल को देख के बहुत से भाइयों ने गोट फार्म भी खोला है जी। अब उनके फार्म पे ज़्यादातर जो नए फार्म है उनमें ये प्रॉब्लम आ रही है कि छोटे बच्चे मर रहे हैं। तो आज का वीडियो हमारा यही रहेगा कि जब बच्चा जन्म लेता है उसके 30 दिन के अंतराल में उसको क्या क्या सावधानियां रखना चाहिए और कौन कौन सी बीमारी आ सकती है। उदित जी, सबसे पहली चीज़ आती है कि जब बकरी बच्चा देती है तो जैसे बच्चा डिलीवर होता है तो सबसे पहले हमारी जो बकरी भाई लोग हैं उनको सबसे पहले ये चीज़ करनी चाहिए कि बच्चे को सबसे पहले जो उसकी नाक है उसकी नाक साफ़ करनी चाहिए, उसके कानों को अच्छी तरह से साफ़ करने चाहिए। ये आती है कि आप जहर गिरने का इंतजार ना करते हुए आप सीधे बच्चे को आप दूध पिला देंगे आप, और उसके आप 1 या 2 घंटे के बाद बकरी अपने आप ही वो जो जहर की जो रहती है वो जो जड़ रहती है वो ऑटोमेटिक वो गिर जाएगी। वो बकरी का जैसे जहर गिर जाता है उसके बाद फिर क्या होता है कि अगर किसी बच्ची की अगर नाल अगर बड़ी रहती है जी, तो वो जो नाल रहती है आप उस नाल को उसकी जड़ से 3 इंच छोड़ के आप अच्छे एक सूती धागे से आप उसको अच्छे से टाइट उसको बांध दें आप, और एक अच्छी तेज कैंची से आप उस कैंची से आप वो जो नाल है उस नाल को आप उस सूती धागे आपने जहाँ से उसको बांधा है उसके नीचे आप उसको थोड़ा सा काट दें आप, और उस कटी हुई जगह पर आप टिंचर आयोडीन लगा दें ताकि क्या है कि उस बच्चे को किसी तरह का उसका इन्फेक्शन ना हो पाए वो। जी जी ठीक है देवड़ा जी, ये तो बच्चे के जन्म के बाद की प्रोसेस आपने बताई। उसके बाद क्या, जैसे दूध पिलाना, कब कब दूध पिलाना चाहिए ये भी थोड़ा बता दें। जी देखिए उदित जी, जब बच्चा पैदा होता है तो उसके जो शुरुआत के जो 10 से 15 दिन जो रहते हैं वो काफ़ी मायने रखते हैं। वो जब बच्चा एटलीस्ट आप 10 दिनों का आप सीक्वेंस मान के चले आप, तो 10 दिनों में आप अपने जो बच्चे हैं बकरी के बच्चे को आप कम से कम दिन में 3 बार आप उसको दूध पिलाएं। आप मॉर्निंग में, दोपहर और शाम को आप उसको आप दूध पिलाएं और समय से आप उसको पिलाएं। आप सबसे पहले आपको ये वाला काम करना है ये। उसके बाद देवड़ा जी, जैसे बच्चा 10 से 15 दिन का हो जाता है फिर वो खेलने कूदने लग जाता है और उसके साथ में मिट्टी खाने लग जाता है, तो इस कंडीशन में क्या करना चाहिए। देखिए उदित जी, जब छोटे रहते हैं एटलीस्ट जैसे आपने जो बात बताई 10 से 15 दिनों के जो बच्चे रहते हैं तो इनमें बच्चे अक्सर मिट्टी खाने की उनको एक आदत से लग जाती है। अगर जब बच्चे अगर मिट्टी खाने अगर लग जाते हैं तो फिर क्या है कि बच्चों में एक दस्ते की समस्या सबसे सामने आती है। वो बच्चों को दस्त लग जाते हैं वो, तो जो मेरे जो बकरी भाई लोग हैं वो, मैं उसे यही कहना चाहूँगा जिन बच्चों को अगर दस्त अगर लग गए हैं अगर मिट्टी खाने की वजह से, तो आप उन बच्चों को आप सिप्लोक्स TZ नाम की एक जो टेबलेट आती है आप वो टेबलेट आप दे सकते हैं, या फिर आप बायोटिन टेबलेट भी आप उनको आप आधी गोली आप उनको खिला सकते हैं, जिससे क्या है कि उनके जो दस्त है वो थोड़ा जल्दी बंद हो जाएंगे वो। अच्छा, ये जो बच्चों में दस्त लगने की प्रॉब्लम ज़्यादातर फार्म पे होती है, उसका कारण यही हो सकता है। देखिए कारण इसमें बहुत से हो सकते हैं। कुछ कारण ये भी होते हैं, अगर जो छोटे बच्चे थे अगर वो ज़्यादा मात्रा में अगर दूध पी लेते हैं तब भी उन बच्चों को दस्त की समस्या हो सकती है। इसके बाद जैसे बच्चे 30 दिन के हो जाते हैं तो उनको डीवॉर्मिंग करना है, तो डीवॉर्मिंग कर देना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। उदित जी, ये एक मेरा एक्सपीरियंस है ये जी, कि जो बच्चे अगर एटलीस्ट कम से कम 20 दिन के हो जाते हैं तो उनकी एक बार उनकी डीवर्मिंग सबसे पहले वाली काम कर दें। अच्छा, एटलीस्ट कम से कम 2 ml आप उनको एल्बो मार के आप दवा उनको पिला सकते हैं आप। और जैसे अगर 20 दिनों में अगर आप उनकी डीवर्मिंग की है तो आप उसके 45 दिन के बाद एक बार फिर से आप एक बार उनकी डीवर्मिंग कर दें, और उसके हर 3 महीने के बाद फिर आप उनके एक सीक्वेंस के हिसाब से आप उनकी डीवर्मिंग आप करते जाएं तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा वो। अच्छा, ये डीवॉर्मिंग करना क्यों ज़रूरी है। देखिए होता क्या है कि जब छोटे बच्चे जब दूध पीते हैं तो जो बकरी का जो दूध रहता है उसमें भी बहुत सारे उसमें बैक्टीरिया उसमें रहते हैं। ये एक पर्सनल अनुभव कहता है वो छोटे बच्चों में अक्सर पेट में कीड़े पड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं वो। बिल्कुल।
तो मेरा तो यही मानना है कि जो बच्चे 20 दिनों के हो जाते हैं तो एटलीस्ट कम से एक कम बार एक बार उनको उनका कर देना जरूरी होता है। जी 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 देवड़ा जी, ये तो हो गया बीमारी और उसका कौन कौन सी मेडिसिन देना चाहिए। जी ठीक है, अब कितने दिन में बच्चों को हरी घास या मुलायम पत्तियां खिलाना चाहिए? उदय जी देखिए, एक स्वाभाविक सी बात है कि जब बच्चा का एटलीस्ट अगर 30 दिनों का अगर हो जाता है वो जी तो आप बच्चे को आप जो नरम जो घास रहती है आप जी पेड़ पौधे की जो पत्तियां रहती है आप वो जी। पत्तियां आप उनको आप खाने के लिए दीजिए। आप क्या है कि बच्चा धीरे धीरे ही वो खाना वो इस प्रकार से वो सीख सकता है। दाना नहीं देना चाहिए? नहीं, मेरे हिसाब से अगर आप जितने आप उनको मुलायम पत्तियां आप देंगे खाने को आप जी वो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि छोटे बच्चा का दाना खाएंगे भी तो हो सकता है वो पचा नहीं पाए उस दाने को वो। जी जी। तो मेरा तो यही मानना है अगर आप दें आप तो आप कोई सब हल्का फुल्का आप अगर आप पत्तियों में क्या देना चाहिए तो भी एक थोड़ा देखिए, जैसे क्या है कि अभी जैसे ठंड का जो सीजन चल रहा है अभी, तो अभी क्या है कि अभी जो हमने रिजगा लगाया है तो जो छोटे जो बच्चे हैं हम उनको रिजगा खाने के लिए देते हैं, हम एक सीमित मात्रा में देते हैं जी। तो क्या है कि जो छोटे बच्चे रहते हैं तो उसको बड़े चाव के साथ में उस पत्तियों को वो खाते हैं। आप इसके साथ में आप सुबबुल की पत्तियां भी आप उनको दे सकते हैं, बेर की पत्तियां दे बेर सकते की पत्तियां आप दे सकते हैं आप जी। और नीम की पत्तियां भी खिला सकते नीम हैं। की पत्तियां भी काफी पसंद करती है वो, एक प्रकार से वो डिवॉर्मिंग का हो जाएगा। का ही काम करते, काफी अच्छी आपने बात बताई ये वाली। जी जी। आप नीम की पत्तियां भी आप इसके साथ में इंक्लूड कर सकते हैं आप। जी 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 जी। तो दोस्तों, ये थे अविनाश देवड़ा जी, देवड़ा गोट फार्म के ओनर, जिन्होंने काफ़ी अच्छी जानकारी दी। और दोस्तों, ये था वीडियो का पहला पार्ट। जल्दी ये वीडियो का दूसरा पार्ट आने वाला है, जिसमें हम छोटे बच्चों में होने वाली बीमारियों के बारे में भी बात करेंगे और उसका समाधान कैसा है ये भी जानकारी आपको देंगे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।